हेलो एवरीवन, मेरा नाम है मेडिक दादा और आज हम ग्लिंट सिरप के बारे में बताएं। ये सिरप वेट कफ और ड्राई कफ के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इसको जो पिलाने का जो डोज है, छोटे बच्चों के लिए एक एक चम्मच करके दिन में 2 से 3 बार और बड़े बच्चों के लिए आपको 2-2 चम्मच दिन में 2 से 3 बार पिलाना पड़ेगा। और ये किसी को बहुत दिन से चले आ रहे ज़ुकाम या खांसी या बलगम को ये ठीक करने में बहुत फ़ायदेमंद है। ये आपको किसी भी स्टोर पे अवेलेबल मिल जाएगा। और ये 135 रुपये इसकी MRP है और ये आपको किसी भी स्टोर में 120 रुपये से लेकर 125 रुपये में मिल जाएगा।